कभी ये वाली रेसिपी ट्राई की है? हाय एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ मसाले वाले बैंगन। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले इस तरह से काट लिया और फिर मैं मसाला पीसूंगी। और आज मैं बिल्कुल देसी स्टाइल में सिलबट्टे पर मसाला पीस रही हूँ। फिर एक पतीले में तेल डालकर जीरा डाल रही हूँ और उसके बाद इस मसाले को फ्राई करेंगे अच्छे से। फिर मसाला अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद सब्जी में फिल कर देंगे चारों तरफ से। फिर एक कढ़ाई में तेल डालकर अच्छे से गर्म होने के बाद मेथी दाना डालना है। उसके बाद गार्लिक डाल देना है। थोड़ा सा गार्लिक रोस्ट हो जाने के बाद अच्छे से बैंगन डाल देना है और उनको अच्छे से फ्राई करना है 2-3 मिनट तक। फिर स्वाद अनुसार नमक डालना है और थोड़ा सा पानी। फिर उसको पकने के लिए छोड़ देना है 5-10 मिनट तक। पानी बिल्कुल सूख जाएगा, ऑयल बाहर आ जाएगा, देन इट्स रेडी टू ईट। ओके, सो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर लो। ओके, बाय।